अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल बलोचिस्तान वर्ल्ड। व्यूवर, आज हमारे घर पर हमारे एक छोटे से व्यूवर आए हमारे कबूतरों को देखने के लिए। जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम बख्श है। हाँ हुसैन बख्श भाई, आपका घर किधर है? मेरा घर कुछ दूर पर है। और आपको कैसे पता चला कि हमारे पास कबूतर है? वो उस दिन उड़ रहे थे इसलिए मैं आ गया तुम्हारे घर। तो आपको हमारा कबूतर कैसे लगा हुसैन बख्श भाई? बहुत ही बेहतरीन लग रहे हैं। कौन सा वाला आपको ज्यादा पसंद है यार? सारे पसंदीदा हैं। इनमें से वो काला वाला, वो पिलका, कौन सा पसंद है आपको? मुझे ज्यादा ये काला वाला पसंद है। वो काला वाला? हाँ। ये बहुत ही बेहतरीन आपने पाला। आपने क्या पाला है घर में? मेरे भी घर में भी कबूतर है। कबूतर है आपके घर में? हाँ, कबूतर है, बकरियां हैं। बकरियां भी है आपके घर में? हाँ, बकरियां हैं, गाय भी है। गाय, माशाल्लाह माशाल्लाह। अपने आप खुद का है, दूसरे का है? मेरा है। हाँ, वो सही है। इस तरफ के कबूतर चेक किया अपने हुसैन बख्श भाई? नहीं, मैं अभी देखने आ रहा हूँ। आप देख लो कौन सा कबूतर आपको है। ये मैं आपको बताता जाऊँ हुसैन बख्श भाई, ये हमारे पैर वाले उड़ने वाले हैं। उस आपने उड़ने वाले कबूतर को देखे थे, इनके पर सारे मैंने काट दिए क्योंकि पैर वाले अंडे देते हैं और बच्चे देते हैं। ये तो बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह, आपके सामने है, देखो। ये तो मुझे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। क्या आप इन्हें फरोख्त कर सकते हो? जी इंशाल्लाह फरोख्त करेंगे आपके ऊपर यार। कब? इंशाल्लाह जब आपकी मन हो यार। भाई, आप हमारे भाई, हमारे घर पे विजिट किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया यार। और शुक्र है रब का। और सुनाओ तुम? अल्लाह का एहसान है यार। आप बहुत इन्हें बेहतरीन तरीके से पालते हो। देखे आपके सामने यार, बस क्या हो, पालने का तरीका हर इंसान का अलग अलग होता है। किसी का और तरीका, मेरा ये तरीका है। जैसे कबूतर आपने अच्छे तरीके से पालते हुए, ऐसे ही अपना परफॉर्मेंस आपको दिखाएंगे। अंडे बच्चे सब कुछ अच्छे माशाल्लाह देंगे। हुसैन बख्श भाई, आपको हमारे घर पर आकर क्या अच्छा लगा, कैसे महसूस किया फिर? मुझे बहुत अच्छे लगे और ज्यादा कर वो काले और ये सरो नमो इस तरफ करो हुसैन भाई, अपने हमारे व्यूवर्स को कोई पैगाम दो, कबूतर इस तरह पालने चाहिए। कबूतर इस तरह पालने चाहिए। आप देख सकते हो ये कबूतर कैसे खूबसूरत और कैसे पले हुए हैं। आप देख सकते हो इस साइड वाले कबूतर बहुत ही बेहतरीन कबूतर हैं। तो व्यूअर, आपने देखा हमारे घर पर आज एक बच्चे ने विजिट किया। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छे लगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल के आइकन को भी दबाए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।